ठीक है, मेरा भी नवी नॉब देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज जो हम बात करेंगे इनफ्लिक्स हॉट 9 एंड हॉट 9 प्रो के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है फिंगरप्रिंट लॉक, हाउ टू सेट। तो गाइस अगर आप अपने फोन में फिंगरप्रिंट लॉक को सेट करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए चुका। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए सिक्योरिटी ऑप्शन पे एंड यहाँ पे आपको देखिए पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स में सेकंड ऑप्शन दिया आता है फिंगरप्रिंट लॉक वाला। तो आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा जो अपने होम स्क्रीन में सेट किया हुआ है। एंड यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी एक वन फिंगरप्रिंट को पहले से ऐड करके रखा है। आप जैसे एड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आप अपने फोन में फिंगरप्रिंट लॉक को सेट कर पाएंगे। तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फोन में फिंगरप्रिंट लॉक को सेट कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।